ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਵੈਲਕਮ ਐਵਰੀਵਨ, ਵੈਲਕਮ ਵੈਲਕਮ ਐਵਰੀਵਨ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਵਸੂ ਕਟਾਰਾ ਐਂਡ ਟੁਡੇ ਫੋਰ ਯੋਰ ਪੰਜਾਬ ਪਬਲਿਕ ਸਰਵਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਐਗਜ਼ਾਮ ਆਈ ਹੈਵ ਬਰੋਟ ਐਂਡ ਰਾਦਰ ਮੀ ਵੀ ਹੈਵ ਬਰੋਟ ਮੀ ਐਂਡ ਰੋਹਨ ਤਿਆਗੀ ਸਰ ਹੈਵ ਬਰੋਟ ਏ ਸੈਸ਼ਨ ਔਨ ਦੀ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮਲਟੀਪਲ ਚੋਇਸ ਕੁਐਸਚਨ For PPSC exam 2020. How is everybody? Good evening to all of you. The language for this session will be in English only. I know many people will prefer Punjabi, but as I'm not very fluent at in I'm not very fluent in Punjabi, right? I'll be using English only, and many of you who are appearing this year for Punjab Public Service Commission. You know that the exam is happening very soon, only 1 week is left. And PPSC exam, this time around, the competition is cutthroat. It's very difficult to clear in certain situation. Earlier the exam was declared to happen sooner, but due to COVID situation, the exam got delayed a little. And now finally it's happening, the Punjab Public Service Commission. I wish you all best of luck, and I wish that this session helps you, really helps you in going in understanding what type of questions can be asked in current affairs in your Punjab Public Service Commission exam. Yes, so this is a mega mock, this is a mega current affairs mock or a current affairs marathon, you can call, for Punjab Public Service Commission, right? And very good evening to all of you, those who have joined the session already. The language in this session shall be in English only. Right? I'll be using English for this session. So I'm starting the January current affairs first, where the January 2021 current affairs MCQ I will be beginning with. And this class is relevant for Punjab PCS, although other state PCS aspirants can also watch this. It shall be in English, right? My Punjabi is not that good, that's why, right? तो चलिए शुरू कर दें। फर्स्ट क्वेश्चन, अ लार्ज स्केल ट्राई सर्विस जॉइंट एम्फीबियस एक्सरसाइज एम्फेक्स 2021 वॉज कंडक्टेड इन वेयर? अंडमान निकोबार, विशाखापट्टनम, लक्षद्वीप, गोवा। द आंसर इज शोइंग, जस्ट अ सेकेंड। Yes, the first answer to this question is Andaman and Nicobar. I don't know why the answer was showing here. It is Andaman and Nicobar. AmFex 21 happened in Andaman and Nicobar. Second question, have a look. Second question, have a look, please. And please answer. The correct answer for this question is B, Justice Geeta Mittal. Third question, who has authored the book Flying Blind, India's Quest for Global Leadership, is written by Mohammad Zeeshan. This book has been written by Mohammad Zeeshan. Fourth question, please answer. Yes, sorry for that interruption. We are again continuing. Yes, so we are again continuing here. Sorry for that interruption. The fourth question, the correct answer to this question, guys, and please, those who are watching the session, one request to you, please do like the session. The session is starting properly from now, right? Initially, it got stuck for a few seconds. I'm really sorry for that. So the correct answer here is C. Correct answer here is C. Om Birla ji, who is the Speaker of Lok Sabha. The correct answer here is C. Om Birla ji, the Speaker of Lok Sabha. Lok Sabha Speaker. Okay, next question, let's move. Let's see the next question. Fifth question. Have a look at this question. What answer you would have given in this case? Please tell me. What answer you would have given in this case? Please tell me.
The correct answer for this question is B, Bangladesh. For the first time in Republic Day Parade of 2021, 122 member contingent from all the three forces, Army, Navy, Air Force, of Bangladesh came to India for the first time. Bangladesh came to India for the first time to march on the Republic Day Parade. This is the 50th anniversary of Bangladesh also. Thus, it is important. Next question. Let's move on to the next question. Sixth question. Please answer. The question is in front of you. What answer would you give? Kya answer karenge aap? Right? Please tell me. Tell me. Yes. Okay, so correct answer for this question is Akshay Kumar. See, Akshay Kumar, the 4G game, it is like PUBG only, right? Indian made, no data stealing and all. And it is in fact giving salute to our Indian soldiers. It is like a salute to our Indian soldiers. Seventh question, please answer. Right? प्लीज टेल मी कि जवाब दोगे तुसी गुड सो करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ए 7.3 ए इज द करेक्ट आंसर 7.3 ए इज द करेक्ट आंसर मूविंग फॉरवर्ड एट क्वेश्चन Marcelo Rebelo de Sousa has been re-elected as the president of which country? Now, tell me. Yes. A question da, ki answer hoega? Daso. Yes, please. What answer will you give? Tusi ki jawab dioge? Daso. Ha. A question da. Yes, good. Good. The correct answer to this question, right? This question da sahi jawab hai ga twada it da Portugal. Marcelo Rebelo de Sousa has been elected as the president of Portugal. Okay, moving further. Good. I see a lot of answers coming our way now. Very good. Other question, next question, ninth question. The correct answer for the ninth question. It's shown on the screen, is B, Gautam Chikarmane, India 2030, this book, Rise of the Rajsikh Nation, has been written by Gautam, yes, by him. Okay, moving to the 10th question. Which space organization successfully created a new world record by launching 143 satellites in a single space mission? Please answer. Good. So answers have been coming. Correct answer for this question is C, SpaceX of Elon Musk. It sent some 143 satellites to space. 11th question. Which state government has launched new school of public health to make policy intervention for building public health capacity and skills and bridge gaps between education practices in the state? For the 11th question, the correct answer is B for Bombay, Rajasthan. B. The correct answer is B. Eda sahi jawab hai B. Rajasthan hai ga. Next, 12th question. 12th question. Please answer. Please answer this. Right? And this series is for Punjab PCS basically, but it is helpful in other state exams also. So, kripa karke is the jawab diyo. Right? Good. Alright, perfect. The correct answer for the 12th question is A. International Energy Association.
International Energy Association. 38th question, please answer this question. Take 10 seconds. Yes. Take 10 seconds and answer this question. The second ले लो इस पर्टिस प्रश्न का जवाब दियो क्विकली क्विकली. यस, फॉर द 13th क्वेश्चन, फॉर दिस 13th क्वेश्चन द करेक्ट आंसर इज ए ए एक्सेंचर. एक्सेंचर ग्लोबल इज द करेक्ट आंसर. 14th, प्लीज आंसर, प्लीज आंसर. यस, द करेक्ट आंसर फॉर द 14th क्वेश्चन, बिल्कुल यस करेक्ट, द करेक्ट आंसर फॉर द 14th क्वेश्चन इज ए जम्मू एंड कश्मीर. द कॉस्टलियस्ट मशरूम्स विच ग्रो, दे ग्रो इन जम्मू कश्मीर. द कॉस्टलियस्ट मशरूम, दे आर मोस्टली फाउंड इन हिमालयन एरियाज. यस, ओके, गुड, परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. चंगा चंगा हूँ. चलो 15th प्लीज, एज द आंसर दस्यो तुसी. ओके, यस, वेरी गुड. करेक्ट आंसर फॉर द 15th क्वेश्चन इज बी नीति आयोग. नीति आयोग, दिस इज इंडिया इनोवेशन इंडेक्स. वी हैव अ ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स ऑल्सो, वी हैव अ ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स ऑल्सो, राइट. साढ़े कोल एक ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स भी है, दैट इज प्रिपेयर्ड बाय वीपो, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, बट इन द इंडिया इनोवेशन इंडेक्स इज प्रिपेयर्ड बाय नीति आयोग. इट इज प्रिपेयर्ड बाय नीति आयोग. मूविंग फॉरवर्ड, 16th क्वेश्चन, व्हाट इज इंडियाज रैंक इन द वर्ल्ड फायर पावर इंडेक्स 2021. यस, ओके, गुड, ओके, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021, विच भारत का दर्जा की है, ऐ पूछ दे की दर्जा है. द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज फोर्थ. ए इज द करेक्ट आंसर, फोर्थ फोर्थ. करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज फोर्थ फोर्थ. ओके, गुड, टिल नाउ गुड गोइंग. यस, 17th क्वेश्चन, हैव अ लुक एंड व्हाट आंसर विल यू गिव, राइट, गुड गोइंग टिल नाउ. बढ़िया बढ़िया. द करेक्ट आंसर फॉर द 17th क्वेश्चन इज सी, सी एज इन उत्तराखंड. उत्तराखंड हैज रिसेंटली अनाउंस टू इंक्रीज द नंबर ऑफ डेज अंडर मनरेगा From 100 to 150. This question on this line, a question definitely can be asked. 18th question. Please answer this. 18th question, a simple, straightforward question, factual one. Please answer this. Yes. For the 18th question, correct answer is D. For the 18th question, correct answer is D. Kiran Rijiju. Kiran Rijiju. The correct answer here is D. Kiran Rijiju. Yes, he is the sports minister also, in fact. Dr. V. Shanta is what? Dr. V. Shanta is what? She is a oncologist, a cancer specialist doctor. Right? A cancer specialist doctor. Cancer specialist doctor. Okay, 20th question now. Yeah. 20th question now. Please answer this. Please answer this. B is the correct answer. Jaya Jaitley, chairman of the 10-member task force, which has been set up by the government so that the marriageable age of girls can be re-evaluated. Right? This is there. This is there. Marriageable age can be re-evaluated. Moving to the next question. Yes.
Please answer this. Yes, correct answer here is C. Is the सही जवाब हैगा मध्य प्रदेश. मध्य प्रदेश फ्री इलेक्ट्रिसिटी एंड सब्सिडाइज इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडेड थ्रू डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर. डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन 22 क्वेश्चन. मुख्यमंत्री बगैत विकास मिशन. ओके प्लीज टेल मी which state government is responsible for this. Okay, okay, which state government, right, kis raj sarkar is layi zimmedar. Yes, good. So for 22, yeah, perfect. For the 22 question, A is the correct answer, Gujarat. Gujarat is the government which is responsible for this. Gujarat is the government which is responsible for this. Gujarat. Moving to the 23rd question. The Global Risk Report is published by which of the following organizations? 23 question. This is prepared by the World Economic Forum. World Economic Forum, D. D. Right. 24th, who has been appointed as the Deputy Election Commissioner in Election Commission of India? Who has been appointed? Right. So, kisanu Bharat da Deputy Election Commissioner niyukt kita gaya hai? Oda naam dasyo. Right. Please tell. Yes, Umesh Sinha it is. A. Umesh Sinha it is. Umesh Sinha. Alright, moving further. Next question, 25th question, please answer. Yes, good. Absolutely good, good. Correct answer is C. Correct answer is C. C. Madhya Pradesh. MP, which is the heart of the country. Akhil Bhartiya Vanvasi Kalyan Ashram is created in C. Madhya Pradesh. 26th question. Which railway station is set up to get world's longest railway platform? Right? Which is huge. Which railway station of India? Right? Yeah, absolutely. Okay. Sufficient time is given now. ठीक है. Correct answer is C. Hubali in Karnataka. Next, 27th question. Please answer this question. Yes. Right. 28th question, correct answer. 28th question, correct answer is D, hockey. And 27th correct answer is C, 6. ओके सिक्स सिक्स ठीक है. 28th का हॉकी. ये सिंपल है. माइकल किंडो एंड दिस इज सिक्स. सिक्स लाइट हाउस प्रोजेक्ट. दिस इज सिक्स. राइट. टू सिंपल क्वेश्चन दिस वॉज. आई डेलिबरेटली स्किप दिस क्वेश्चन बिकॉज चांसेस एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस बीइंग आस्क्ड इज वेरी लो. नेक्स्ट क्वेश्चन आई एम मूविंग टू स्ट्रेट फॉरवर्ड. 29. This, I think, is something which is very important and a question can come from this area. Question can come from this also. Be prepared. I'm sure a question can come from this. Okay?
So correct answer for this question. Absolutely. Correct answer for this question, guys, is D, Mormugao, Goa. The Mormugao port of Goa. This is the correct answer. 30th question. You have four options. Union Minister Dharmendra Pradhan inaugurated India's first of its kind migrant work cell. This is where? It is in Surat, Gujarat. Migrant worker cell is in Surat, Gujarat. Migrant worker cell. This is in Surat, Gujarat. Okay, not very important. This can be asked. 31st question. Please answer. Please answer. Yes, absolutely. Yes. Your answer is correct. Right? Yes, absolutely. थोड़ा जवाब सही है. राइट राइट गुड गुड. सो 31 इज ए, यूपी किसान कल्याण मिशन टू डबल द फार्मर्स इनकम इन उत्तर प्रदेश. द इनकम ऑफ उत्तर प्रदेश फार्मर्स टू बी डबल्ड. 32 क्वेश्चन. द डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी ऑफ ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन. दिस इज हु? दिस इज हु? दिस इज सी अभिषेक यादव. दिस इज सी अभिषेक यादव. सी अभिषेक यादव. सी. नेक्स्ट 33 क्वेश्चन. प्लीज टेल. नेक्स्ट क्वेश्चन 33 क्वेश्चन. द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज बी. इट दीज ऑप्शन आर लिटिल कंफ्यूजिंग बट द करेक्ट आंसर इज बी. कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत. राइट. कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू ए आत्मनिर्भर भारत. कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत इज द करेक्ट आंसर. राइट. ओके. नेक्स्ट वन. नेक्स्ट वन 34th क्वेश्चन. प्लीज टेल द आंसर टू दिस क्वेश्चन. प्लीज टेल द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. ओके 34th करेक्ट आंसर इज ए, जी कृष्ण रेड्डी. जी कृष्ण रेड्डी द चेयरमैन ऑफ द कमिटी टू प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व लद्दाख कल्चर लैंग्वेज. जी कृष्ण रेड्डी इज देयर. इंपॉर्टेंट. 30. यस गुड गुड गुड. जी कृष्ण रेड्डी. 35th क्वेश्चन. प्लीज आंसर. ओके द करेक्ट आंसर इज डी, हीमा कोहली. हीमा कोहली इज द जवाब है. हीमा कोहली. शी इज द फर्स्ट. शी इज द फर्स्ट वुमेन जज ऑफ तेलंगाना हाई कोर्ट. राइट. ओके तो दिस इज द करेक्ट आंसर. शी इज द फर्स्ट जज. तेलंगाना हाई कोर्ट दी पहली महिला जजा. ओके हीमा कोहली. 36th क्वेश्चन. प्लीज आंसर. यस करेक्ट आंसर फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन इज डी, आर गिरिधरन. आर गिरिधरन. डी आर गिरिधरन. आर गिरिधरन. 37th क्वेश्चन. 37th क्वेश्चन. इट्स अबाउट सुनील कोठारी. आई थिंक यस अबाउट हिम समथिंग कैन बी आस्ड. फेमस पर्सनैलिटी ही वॉज. या गुड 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 गुड. सो दिस ही वॉज ए इंडियन डांस हिस्टोरियन. ही यूज टू इन मूवीज ऑल्सो ही यूज टू गिव टिप्स रिगार्डिंग डांस. ही वॉज अ इंडियन डांस हिस्टोरियन. क्लासिकल डांसेस वेरियस थिंग्स ही अबाउट दिस ही प्रोवाइडेड वेरियस एंड एक्सटेंसिव रिसर्च. 38th क्वेश्चन. प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन. प्लीज
Yeah. Okay, good. Yes. Absolutely, absolutely. The correct answer to the 38th question. Absolutely. Correct answer to the 38th question is Manipur. Thubai Dam is in Manipur. Thubal Dam is in Manipur. Manipur. Right? 39th question. It is Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Sehat Scheme. Please tell. Yes, good. Yes, absolutely. Correct answer is D, Jammu Kashmir. It is about Jammu Kashmir. It is in a union territory, Jammu Kashmir. Jammu Kashmir is now a union territory. Jammu Kashmir is now a union territory. E-Sampada mobile app is of which ministry? Please tell. This mobile app, E-Sampada, this is of which ministry? यह ऐप किस मंत्रालय दिया? दसो। गुड। या। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। करेक्ट आंसर इज मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स। मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स। हाउसिंग मिनिस्ट्री। हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स मिनिस्ट्री। नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑथर ऑफ द बुक कोविड-19 क्राइसिस ऑफ सिविलाइजेशन एंड सॉल्यूशन। प्लीज आंसर। गुड। करेक्ट आंसर इज पार्डन करेंट करेक्ट आंसर इज कैलाश सत्यार्थी ए इज द राइटर। विच ऑफ द फॉलोइंग वेटलैंड साइट्स हैव बीन इंक्लूडेड इन द लिस्ट ऑफ रामसर वेटलैंड साइट एज द 42nd। इन टोटैलिटी वी हैव नाउ 42 वेटलैंड्स इन इंडिया। करेंटली वी आर हैविंग दिस मच इन टोटैलिटी। यस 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 एब्सोल्युटली। द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज सी सो कार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स। दिस इज इन लद्दाख यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख। लद्दाख हैज टू सो मिरीरी और लेक मुरीरी एंड सो कार। लोनार लेक इज इन बुल्धाना डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र। ओके एंड वेयर इज सरसाई नवर झील। दिस प्लीज यू टेल मी इन द कॉमेंट बॉक्स वेयर इज सरसाई नवर झील। वेयर इज इट इन विच स्टेट? राइट प्लीज टेल मी इन द कॉमेंट बॉक्स। ओके दिस इज फाउंड इन विच स्टेट? ओके 21 राज्य में पाई जाती है। प्लीज ऑल ऑफ यू प्लीज टेल। राइट कृपया करके तुसी सारे सारे नु प्लीज मैं कहता सी दसो इन विच स्टेट इज इट फाउंड? ओके करेक्ट करेक्ट एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। या सो 43 43 क्वेश्चन नाउ। इंडियाज फर्स्ट लिथियम रिफाइनरी। लिथियम रिफाइनरी इट इज फाउंड इन विच स्टेट? आ दिस इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड फ्रॉम दिस। दिस इज इंपॉर्टेंट। यस करेक्ट आंसर इज गुजरात। गुजरात इज द स्टेट वेयर फर्स्ट लिथियम रिफाइनरी इज फाउंड। गुजरात गुजरात। यस मैजेंटा लाइन दिल्ली मेट्रो विल बी द करेक्ट आंसर। दिस इज द फर्स्ट एवर ऑटोमेटेड ड्राइवरलेस। देर इज नो ड्राइवर। दिस इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट। दिल्ली रिलेटेड दिस इज राइट। इन पंजाब पीएससी सच क्वेश्चन माइट नॉट बी आस्ड बट ऑल दो आई टोल्ड यू मैजेंटा लाइन दिल्ली मेट्रो। स्वच्छता अभियान मोबाइल ऐप इज क्रिएटेड बाय विच मिनिस्ट्री? विच मिनिस्ट्री इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट? यस ओके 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 करेक्ट करेक्ट आंसर इज सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री। राइट ओके ओके या 46th क्वेश्चन।
Which of the following state has launched e-governance portal known as Fruits for Farmers? Yeah. This is Karnataka state. This is Karnataka state. The Karnataka state. Here it is found. Here it is found. Next. Which of the following tiger reserves has introduced India's first hot air balloon wildlife safari? Yes, good. Correct answer is Bandhavgarh. Bandhavgarh Tiger Reserve in Madhya Pradesh. Bandhavgarh. Bandhavgarh Tiger Reserve in Madhya Pradesh. MP is the state. 48th. Which of the following state has approved Dharma Swatantra Bill, Religious Freedom Bill 2020? Yeah. Correct answer is D, Madhya Pradesh. Correct answer is D, Madhya Pradesh. Okay. Madhya Pradesh. Now, next question, 49th question. Please have a look and answer. Correct answer is A, Automated Fare Collection System, NCMC. Right, this is Automated Fare Collection System. From your metro card, automatically money will be deducted. 50th question. Pneumocell is this PCV vaccine. It is created by which company? First Indian company. Pneumococcal conjugate vaccine, Pneumocell. Good. Yes. Correct answer here is, for this, correct answer is B, Serum Institute of India. Serum Institute of India. Yes, yes, I am looking at your answers also. Aapke answers padh raha hu beta, dekh raha hu. Yes, good. PCV is Serum Institute of India. So, till now we have done January current affairs. Now we will be starting with the current affairs for December. We'll be starting with the current affairs for December. For the first question, please have a look. GMRT. Okay. Please answer this. It is related to, yes, which state? The correct answer here is B, Pune. Pune, Pune. The correct answer here is Pune. For Pune state, it is there. Pune. Next question. Hualong 1 has been recently powered. It is the first domestically made nuclear reactor of which country? Correct answer is China. China. This is a nuclear reactor of China, which China has domestically made. They themselves have made it domestically. Chinese government has made it domestically. Next question, third question, right? Absolutely, absolutely. Are you all tired? Ki hoya ki tusi sare thak gaye okay? No, right? Yeah, good, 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 good. Chalo, third question, correct answer is A, Avinash Sable. He has won the Airtel Delhi Half Marathon. Normally, Ethiopians, African people normally win such marathons. 16th Asia Airtel Delhi Half Marathon was won by Avinash Sable. Fourth question. Simple question this is, please answer. Yeah. Yes, good. Correct answer is C, Neera Tandon. Correct answer is C, Neera Tandon. Neera Tandon. Fifth question. Please answer this. Yes. Correct answer is C,
लुइस हैमिल्टन, द बहरेन फॉर्मूला वन जीपी वॉज वन बाय लुइस हैमिल्टन. बहरेन फॉर्मूला वन जीपी हैज बीन वन बाय लुइस हैमिल्टन. लुइस हैमिल्टन. सिक्स्थ क्वेश्चन, प्लीज आंसर दिस. The correct answer for this question is B, Kazakhstan. The 20th meeting shall be in Kazakhstan. Please answer the next question. Give me 10 seconds of break. Let me have a drink of water. Right, please. Arun, hello. हाँ, कितने बजे आएगा? मैं कह रहा हूं दिसंबर पूरा पेल रहा हूं मैं, तेरे को नवंबर से करवाना, हिंदी हटा दी और क्वेश्चन से चाहे डायनामिकली करना पड़े. ठीक है ना? कितनी देर में पहुंचेगा? 15 मिनट दिखा रहे हैं ना, तो भाई मैं दिसंबर पूरा करा रहा हूं, नवंबर से कराना है, हिंदी क्वेश्चन हटा लियो. अरे यार नवंबर उसमें लिखा आएगा पहले यार, दिसंबर खत्म होते ही मैं बता दूंगा, चलते को बता दूंगा. ओके भाई, यस करेक्ट आंसर इज डी. यस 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 करेक्ट आंसर नॉट डी, इट इज बी, वेस्ट बंगाल. इट इज वेस्ट बंगाल, एब्सोल्युटली ट्रू. इट इज वेस्ट बंगाल. ओके या गुड गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन, एट क्वेश्चन, प्लीज आंसर. एट क्वेश्चन गाइस, प्लीज आंसर. या द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज सी, लाहौर ऑफ पाकिस्तान. इट इज द टॉप ऑफ द लिस्ट विच इज मोस्ट पोल्यूटेड. लाहौर इज एट द टॉप लिस्ट ऑफ पोल्यूटेड सिटीज. सी इज द करेक्ट आंसर. लाहौर इज एट द फर्स्ट पोजिशन. नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ल्ड एड्स डे द थीम. यस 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 गुड गुड गुड, परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. करेक्ट आंसर इज डी, एंडिंग दी एच आई वी एड्स एपिडेमिक, रिजिलियंस एंड इम्पैक्ट. 10th क्वेश्चन, प्लीज आंसर दिस. टेक 10-20 सेकेंड्स एंड आंसर इट. करेक्ट आंसर इज ए, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एडीबी. एशियन डेवलपमेंट बैंक, एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक विच इज फॉर्म्ड इन 1966. द हेडक्वार्टर्स इज इन मनीला फिलीपींस एंड द हेड ऑफ एडीबी इज मसात्सुगु आसाकावा. दिस हैज लॉन्च द बुक फ्यूचर ऑफ रीजनल कोऑपरेशन इन एशिया एंड पैसिफिक. 11th क्वेश्चन, प्लीज आंसर, प्लीज आंसर. यस सोफा. तो सोफा स्टेट ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर 2020. दिस हैज बीन रिलीज बाय FAO, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन. हेडक्वार्टर इज इन रोम. प्लीज रिमेंबर दैट. 12th क्वेश्चन नाउ, सिंपल क्वेश्चन, राइट? नाउ दिस इज बेसिकली फॉर पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन. ओके, एंड इट इज रेलेवेंट फॉर अदर स्टेट्स ऑल्सो. ओके, यस, ओके गुड. करेक्ट आंसर थोड़ा, विराट कोहली, भारत दी शान विराट कोहली. फर्स्ट पोजिशन ए, टू रीच 22,000 रन ही मेड सो क्विक, राइट? ही इज गोइंग टू हैव अ वेरी गुड करियर अहेड ऑल्सो. दिस इज अ बिग क्वेश्चन, टेक 20 सेकेंड्स टू आंसर इट. या ओके गुड, यस एब्सोल्यूटली. सो यस यस गुड, एब्सोल्यूटली एब्सोल्यूटली. करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज डी, पंजाब. आर पंजाब ओनली. सो MOU हैज बीन साइंड विद द इंटरनेशनल डिजिटल हेल्थ एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च कोलैबोरेटिव एंड सो दैट कॉमन साइंटिफिक डेवलपमेंट, रिसर्च एंड डेवलपमेंट कैन हैपन इन द डायरेक्शन ऑफ हेल्थ सेक्टर. इट कैन हैपन इन द डायरेक्शन ऑफ हेल्थ सेक्टर, टू रिमेंबर. नेक्स्ट क्वेश्चन, 14th क्वेश्चन,
सेक्रेटरी जनरल ऑफ लोकसभा एंड लोकसभा सेक्रेटेरिएट, प्लीज टेल। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, करेक्ट आंसर इज सी, उत्पल कुमार सिंह, यूके सिंह, सेक्रेटरी जनरल ऑफ लोकसभा एंड लोकसभा सेक्रेटेरिएट, यूके सिंह, उत्पल कुमार सिंह। दिस 15th क्वेश्चन, प्लीज आंसर दिस। गुड, करेक्ट आंसर इज बी, सेनेगल, विच इज ए अफ्रीकन कंट्री। पापा बूपा डियोप इज अ प्लेयर ऑफ सेनेगल एंड इज नाउ पास्ड अवे, गॉड रेस्ट हिज सोल। जियान दारूवाला इज एसोसिएटेड विद विच स्पोर्ट, प्लीज टेल। एब्सोल्यूटली बी इज द जवाब, बी है का बी, फॉर्मूला रेस। A very bright chap. Very soon in future, he's going to achieve many, much, many more other accolades also. 17th question. Please answer. Yes, absolutely, absolutely. Correct answer, absolutely, Akash. Good. Correct answer is D, 27th December. In the light of recent epidemics which have been spreading, right? This is an important day to be celebrated on 27th December. 18th question, please answer. कितने आवर्स द लेक्चर होएगा? ओके, दिस क्वेश्चन इज अ वेरी गुड क्वेश्चन। सी आई डो नॉट नो, राइट, आई डोंट नो हाउ लॉन्ग विल इट गो, राइट, ऑनेस्टली यार, आई ऑनेस्टली, पर चलो मैं ऑनेस्टली नहीं पता यार ये कितनी देर चलेगा, बट आई होप यू विल एंजॉय, दैट आई एम श्योर ऑफ, यू आर गोइंग टू एंजॉय इट। ओके, तो सी एस द आनंद लो, कितनी देर चलेगा एस दी गर्ल, छो चलो ए ओकी गर्ल है यार, छो। 18th, विच स्टेट टॉप्ड इन द अर्बन गवर्नेंस इंडेक्स रिलीज बाय प्रजा फाउंडेशन, करेक्ट आंसर इज ए, ओडिशा, ओडिशा। 19th क्वेश्चन, प्लीज आंसर दिस, मोंडो डुप्लांटिस। ओके ओके, सो सी टू वर्ल्ड एथलीट्स अवार्ड वर गिवन, वन टू अ मेल, वन टू अ फीमेल। द मेल अवार्ड वॉज वन बाय दिस पर्सन, मोंडो डुप्लांटिस, ही इज रिलेटेड टू विच कंट्री? ओके, या गुड, सी स्वीडन, ही इज अ स्पोर्ट्स पर्सन फ्रॉम स्वीडन। विच गेम डज ही प्ले, प्लीज टेल मी, ये दिस ऑल्सो टेल मी, विच गेम डज ही प्ले, राइट राइट, ए केड़ा खेल खेलता का, प्लीज टेल मी, दसो। 20th क्वेश्चन, यूलिमा रोजास, शी हैज वन द फीमेल अवार्ड, ओके, टेल अस दैट विच गेम डज शी प्ले, ए केड़ा खेल खेल दिया, दसो। The correct answer to this question is A, Venezuela. She is from Venezuela. She does what? Daso, daso. She plays which game? Mondo Duplantis plays Mondo Duplantis. He plays what? He plays pole vault. Pole vault. Pole vault. Right? Pole vault, very funny game it is, right? They have a big stick and they run with it and jump. Edi vadi chhadi hundi hai ede hath naal, and they tur jande hai, daudde hai, and they just jump on the other side. Very funny game it is. Correct answer is A. 21st question, Kanhal Gaon will be the 50th wildlife sanctuary of which state? Please answer. And pardon if I use wrong pronunciation of Punjabi. I know little bit of it, but I'm not very proficient. So I avoid normally, right? So that nobody, my brother and sisters are not offended.
सो दैट्स वाई आई यूज लिटिल हियर एंड देयर, राइट, फिर वो ओके गल हो जाएगी ना, दैट्स वाई. करेक्ट आंसर इज सी, महाराष्ट्र. 50th वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इज ऑफ महाराष्ट्र, महाराष्ट्र कन्हल गांव. 22 क्वेश्चन, हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड रोमांसिंग टारगेट्स? यस यस यस, गुड गुड गुड. करेक्ट आंसर इज बी, निधि वाढेरा, निधि वाढेरा. 23rd क्वेश्चन प्लीज आंसर. धर्म, डिकोडिंग द एपिक्स फॉर मीनिंगफुल लाइफ, इट इज रिटन बाय अ फेमस ऑथर. दिस ऑथर इज क्वाइट फेमस, ओके, ही हैज मेनी, ही हैज रिटन मेनी अदर बुक्स ऑल्सो. ओके यस, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. करेक्ट आंसर इज डी, अमीश त्रिपाठी. 24th, एसोसिएशन ऑफ बुद्धिस्ट टूर ऑपरेटर्स, वेर यार दे वेर दिस कन्वेंशन इज हैपनिंग, इट इज हैपनिंग वेर, यस, हैपनिंग इन दिल्ली, न्यू दिल्ली. 25th क्वेश्चन, मनु मुखर्जी. ओ दिस इज सिंपल, आई डोंट एक्सपेक्ट एनी क्वेश्चन ऑन दिस. द करेक्ट आंसर स्ट्रेट फॉरवर्ड इज डी, शी इज एन एक्टर. आई एम सॉरी, ही इज एन एक्टर, मनु मुखर्जी, बंगाली एक्टर. 26th क्वेश्चन, फिट इंडिया एम्बेसडर, फिट इंडिया कैंपेन्स एम्बेसडर, हु इज इट? या गुड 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 गुड. एनी वन, एनी वन एल्स लेफ्ट? टेक 10 फाइनल सेकेंड्स. अ क्वेश्चन ऑन दिस डेफिनेटली कैन बी आस्ड. ओके परफेक्ट परफेक्ट. करेक्ट आंसर इज ए, इट इज कुलदीप हंडू. ही इज अ पुलिस ऑफिसर इन द जम्मू कश्मीर पुलिस, एंड अलॉन्ग विद दैट वुशु टीम्स कोच. वुशु इज ए मार्शल आर्ट, राइट, वुशु इज ए मार्शल आर्ट. सो कुलदीप हांडू इज अ मार्शल आर्टिस्ट एंड अ पुलिसमैन ऑल्सो. 27th क्वेश्चन, करेक्ट आंसर इज बी, एक्सिस बैंक. रूपी फाइव बिजनेस क्रेडिट कार्ड, दिस इज इन पार्टनरशिप ऑफ रूपी फाइव विद वीजा. द करेक्ट आंसर इज बी, द करेक्ट आंसर इज बी, द करेक्ट आंसर हियर इज बी बी बी. 28th क्वेश्चन, प्लीज आंसर दिस. यस, करेक्ट आंसर इज बी अगेन, ए सिवथनु पिल्लई. ही हैज रिटन ए बुक ऑन एपीजे अब्दुल कलाम जी, हु वॉज एक्स प्राइम, हु इज एन एक्स प्राइम मिनिस्टर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ, फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, पार्डन, नॉट प्राइम मिनिस्टर, पार्डन फॉर दैट, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. ही हैज रिटन अ बुक कॉल्ड 40 ईयर्स विद अब्दुल कलाम, अनटोल्ड स्टोरीज ऑन द लाइफ ऑफ एपीजे अब्दुल कलाम जी. प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन. थीम ऑफ इंटरनेशनल माउंटेन डे 2020. परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. करेक्ट आंसर इज ए, माउंटेन बायोडाइवर्सिटी, 11th डिसंबर. बिल्कुल. 30th क्वेश्चन, करेक्ट आंसर इज बी, BSNL. 31st, 31st. गुड. करेक्ट आंसर इज डी, यूनेस्को. करेक्ट आंसर इज डी, यूनेस्को. एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर इज डी, यूनेस्को. 32 क्वेश्चन, करेक्ट आंसर इज बी, ओमान, ओमान, ओमान. बी, ओमान इज द फर्स्ट एश अरेबियन कंट्री टू एस्टैब्लिश फ्रेंडली एसोसिएशन विद इंडिया. 33 क्वेश्चन,
33 क्वेश्चन प्लीज आंसर. यस गुड गुड गुड. करेक्ट आंसर हियर इज डी, कराद जनता सहकारी बैंक. रिसेंटली अनदर बैंक हैज बीन क्लोज डाउन बाय आरबीआई रिसेंटली ओनली. अदर अनदर बैंक राइट, वसंत दादा बैंक वॉज ऑल्सो क्लोज रिसेंटली. कोऑपरेटिव बैंक बींग क्लोज बाय आरबीआई. अनदर कोऑपरेटिव बैंक वॉज क्लोज जस्ट रिसेंटली ओनली. दिस वॉज इन न्यूज राइट. आरबीआई हैज क्लोज अ लॉट ऑफ कोऑपरेटिव बैंक इन द पास्ट फ्यू ईयर्स. रिसेंटली आरबीआई क्लोज द लाइसेंस ऑफ अनदर कोऑपरेटिव बैंक. द नेम ऑफ दैट कोऑपरेटिव बैंक सी के पी कोऑपरेटिव बैंक. सी के पी कोऑपरेटिव बैंक. ओके मैनी लाइसेंसेज हैव बीन कैंसल्ड. दिस वन इज द लेटेस्ट वन, वसंत दादा कोऑपरेटिव बैंक. ओके कैंसिलेशन ऑफ लाइसेंस ऑफ कोऑपरेटिव बैंक बाय आरबीआई. ऑन दिस क्वेश्चन डेफिनेटली कैन बी आस्ड. ठीक है, वसंत दादा सहकारी बैंक ऑल्सो वॉज गॉट क्लोज डाउन जस्ट रिसेंटली ओनली. परफेक्ट परफेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन 34th क्वेश्चन प्लीज आंसर. सिंपल इट इज. यस करेक्ट आंसर इज ब्रेक डांसिंग और ब्रेकिंग. ब्रेकिंग ब्रेकिंग दिस इज द करेक्ट आंसर. ब्रेकिंग दिस विल बी इन ओलंपिक्स 2024 इन पेरिस फ्रांस. 35th क्वेश्चन इरेडा, व्हाट इज रिलेटेड टू इट. गुड एब्सोल्यूटली एब्सोल्यूटली. द करेक्ट आंसर इज डी एस जे वी एन, सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड. सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड. 136th क्वेश्चन प्लीज आंसर. 36th क्वेश्चन प्लीज आंसर. एब्सोल्यूटली ट्रू एब्सोल्यूटली करेक्ट एब्सोल्यूटली. द करेक्ट आंसर इज सी नेहरू जुओलॉजिकल पार्क हैदराबाद. नेहरू जुओलॉजिकल पार्क हैदराबाद. एब्सोल्यूटली करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन 37th क्वेश्चन प्लीज आंसर. या गुड करेक्ट आंसर इज सी रशिया. ड्यू टू डोपिंग ड्रग्स लेते थे. ड्यू टू डोपिंग दे गॉट बैंड लाइक दिस. स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री विच इज इट फॉर्मली रिकॉग्नाइज एज अ स्पोर्ट. यस करेक्ट आंसर इज बी योगासन. 39th क्वेश्चन. 39th क्वेश्चन. गुड ओके परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. डी पाकिस्तान. ओके करेक्ट आंसर इज पाकिस्तान. नेक्स्ट वन आईटीएफ डबल्स टाइटल इन दुबई अलोंग विथ एटा करीना गॉर्गोट्ज़े. हु हैज वन अ प्लेयर नेम ऑफ दैट प्लेयर. या गुड गुड. करेक्ट आंसर इज ए ए अंकिता रैना टेनिस प्लेयर. शी इज प्लेड अलोंग विथ एटा करीना गॉर्गोट्ज़े वन द आई टी एफ इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन डबल्स टाइटल इन दुबई. 44th क्वेश्चन सी गंगा. सी गंगा एंड नेशनल मिशन फॉर क्लीन गंगा दे हैव अग्रीड समथिंग. वॉट वॉट इज इट. परफेक्ट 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 परफेक्ट. दिस इज रिगार्डिंग द स्लज मैनेजमेंट एंड इट इज बींग हेल्प्ड बट दिस ऑर्गेनाइजेशन आर हेल्प्ड बाय नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूट ऑफ बायो इकोनॉमी एंड रिसर्च. नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूट ऑफ बायो इकोनॉमी एंड रिसर्च. नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूट ऑफ बायो इकोनॉमी एंड रिसर्च राइट. करेक्ट करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन
42 question. Who will be the chief guest at the Republic Day Parade 2021? Correct answer is no one. It actually happened. हो चुका है ये नहीं पूछा जाएगा. राइट ऐसा छोड़ दो, छोड़ो आगे बढ़ो. 43 क्वेश्चन. या करेक्ट आंसर हेयर इज, एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर हेयर इज सी. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर हेयर इज सी. सी सी इन हजीरा गुजरात दिस इज बीइंग बिल्ट एट लार्ट बाय लार्सन टूर्बो इन हजीरा गुजरात. इंडियन कोस्ट गार्ड इंटरसेप्टर बोट बिल्ट इन इंडिया बाय लार्सन टूर्बो. 44th क्वेश्चन. 44th क्वेश्चन प्लीज आंसर. या गुड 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 करेक्ट आंसर हेयर इज सी जयपुर. ऑटोमेटेड बैंक प्रोसेसिंग सेंटर ऑफ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इज नाउ इन जयपुर. इट इज इन जयपुर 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 करेक्ट आंसर इज जयपुर. रिमेंबर. नेक्स्ट क्वेश्चन 45th क्वेश्चन. प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन. आओ परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. यस गुड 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 गुड. करेक्ट आंसर इज ए संस्कृत एंड कन्नड़. एब्सोल्युटली कन्नड़ कन्नड़ एंड संस्कृत लैंग्वेज. 46th क्वेश्चन. इंटरनेशनल डे ऑफ माइग्रेंट्स व्हेन डज दिस हैपन. व्हेन डज दिस व्हेन इज इट सेलिब्रेटेड. प्लीज शेयर. परफेक्ट परफेक्ट. करेक्ट आंसर इज डी. करेक्ट आंसर इज डी. राइट गुड गुड गुड. डी डी डी. 47th क्वेश्चन. प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन ऑल्सो. माइनॉरिटी राइट्स डे. माइनॉरिटीज राइट डे. माइनॉरिटी सिंपल इट इज. सच क्वेश्चन आर सिंपल. इसका जवाब दो प्लीज. करेक्ट आंसर इज डी. 18th दिसंबर. 48th क्वेश्चन प्लीज आंसर. यस एब्सोल्युटली. दिस आईआईटी बॉम्बे आई एम सॉरी अर्बन क्वालिटी ऑफ लाइफ इंडेक्स 2020 इज रिलीज बाय आईआईटी बॉम्बे. ए मुंबई सिटी. मुंबई सिटी इज नंबर वन इन द एंड इट इज इंश्योर्ड दैट द बेस्ट क्वालिटी ऑफ लाइफ और द बेस्ट अर्बन क्वालिटी ऑफ लाइफ इज इन बॉम्बे एंड दिस इज इंश्योर्ड और दिस इज प्रोवाइडेड बाय द इंडेक्स व्हिच इज क्रिएटेड बाय आईआईटी बॉम्बे. मुंबई इज नंबर वन. राइट या 49th क्वेश्चन. मंगलेश दर्बलाल ही डाइड ही पास्ड अवे. ही इज अ पोएट ऑफ विच लैंग्वेज. द करेक्ट आंसर इज बी हिंदी. हिंदी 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 क्वेश्चन. हिंदी लैंग्वेज पार्डन. हिंदी लैंग्वेज. मंगलेश दबराल इन हिंदी. 50th क्वेश्चन. एशिया क्रिकेट कप टूर्नामेंट 2022. या एब्सोल्यूटली करेक्ट आंसर इज फॉर दिस क्वेश्चन एशिया क्रिकेट कप. जस्ट अ सेकेंड. सी पाकिस्तान. पाकिस्तान एशिया क्रिकेट कप 2022. पाकिस्तान 51st एंड द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिसंबर. यस करेक्ट आंसर इज. करेक्ट आंसर इज 9th. वी रिसीव सो मेनी स्पैम कॉल्स. यस्टरडे ओनली आई वन 50 करोड़ रुपीज.
So many fake calls we receive every day. Yesterday only I won 50 crore rupees. Global Insights report for 2020 is released by Truecaller and India's position is number 9. USA receives maximum fake calls. Right, guys, thank you. My session is over here. Rohan sir is now going to take over. And do like the session, comment, share your video with your friends and subscribe our YouTube channel if you're a new viewer. Now, my session is over. Hona Rohan Tyagi sir, right? Tode kol jari rakhenge ya session nu, right? So, my session is over now. Rohan Tyagi sir will take care now of you. Thank you. Good luck. And Rohan sir will now continue. नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल। तो कैसे हैं आप लोग माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट्सअप। सो गाइज, दिस इज नवंबर 2020 करंट अफेयर्स एमसीक्यू। सो गाइज, विदाउट फर्दर अड्यू, लेट्स कंटिन्यू दिस थिंग। यू नो आई एम टेकिंग दी वेकन फ्रॉम वासु कटारा सर, फाइन। सो गाइज, ही विल कम अगेन, फाइन। अंटिल देन आई एम हेयर विद यू। सो लेट्स स्टार्ट द क्वेश्चंस। हेलो सुशील, व्हाट्सअप। सो गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस, प्लीज ट्राई टू आंसर दिस करेक्टली। Which district has bagged top position among 30 districts of country in successful implementation of Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, PMGSY? Tell me the answer, my dear friends. What's the answer? Tell me, guys, tell me the modus operandi is, I will give you 15 seconds to answer. You have to read and you have to answer. Hello, hello Amitesh, Sushil, Komal Ponikar, what's up? Hello Akash Guha. Good evening, good evening, Ram Kumar. Yes, guys, the answer is D, Mandi. D is the answer. Absolutely correct. Very good, Akash Guha. Very good. Fine. Next question, guys, coming your way. Please try to answer this thing. भाई जवाब सही करो प्यारो, जवाब बिल्कुल ठीक मिलना चाहती। भाई बताएं भाई, हु इज द हेड ऑफ 14 मेंबर पैनल कॉन्स्टिट्यूटेड बाय नीति आयोग टू लुक इनटू इंट्रोड्यूसिंग रिफॉर्म्स इन द अर्बन प्लानिंग एजुकेशन सिस्टम? भाई उत्तर है आपका बी, आंसर इज बी, राजीव कुमार जी, फाइन। चलिए क्वेश्चन नंबर 3। Prime Minister Narendra Modi launched Kisan Suryodaya Yojana and Electricity Scheme for farmers in which state of India? Bataiye. Guys, Kisan Suryodaya Yojana. Like the curry session, guys. Answer kya hai, dosto? Iska hai C, Gujarat. Prashn number 4, question number 4. Indian Post has signed an agreement with which country's postal service for electronic exchange of data related to postal shipments? De uttar fatafat se. Ji haan, answer hai C, America, USA, United States of America. Koi dikkat nahi Amitesh ji. The researchers from which IIT developed a low cost method to produce anti-aging compounds? गुवाहाटी, खड़गपुर, जोधपुर, कानपुर, बताइए दसों प्यारों। भाई उत्तर है ए, आंसर इज ए, आईआईटी गुवाहाटी इन असम। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6। विच स्टेट हैज बिल्ट अ वॉर मेमोरियल इन बुमला? मेरे प्यारे मित्रों, बुमला इज अ पास, इज अ दर्रा, इज अ माउंटेन पास, वेयर? टेल मी, you know where is Bumla, you know the answer. Answer is D, it's in Arunachal Pradesh, my dear friends. Fine, bahut hi important hai guys Bumla. Ek aur pass hai Arunachal Pradesh mein, Bomdila.
एंड देन देर इज सेला पास एज वेल, सेला पास भी है वहां पर, सेला पास, फाइन, वेरी इंपॉर्टेंट, ये दर्रे बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है. प्रश्न नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 7, उत्तर दें. तो भाई बोमसिला, बोमला आर डिफरेंट, नो, बोमडिला, बोमडिला. फाइन, अलग है पास. सुशील जी, प्रश्न, हु हैज ऑथर्ड द क्वेश्चन, हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड नाइट ऑफ रेस्टलेस स्पिरिट्स स्टोरीज फ्रॉम 1984. Obviously, guys, the answer is A, Sarabpreet Singh. Next, question number 8. Tell me. भाई सही जवाब दे दियो. वेरी गुड. 8th क्वेश्चन, शिपिंग मिनिस्ट्री हैज लॉन्च डायरेक्ट पोर्ट एंट्री फैसिलिटी एट विच पोर्ट. दोस्तों आंसर है ए, वीओ चिदंबनार पोर्ट, ट्यूटिकोरिन, तमिलनाडु. कहां पे? वेयर? इन तमिलनाडु. प्लीज रिमेंबर दिस थिंग. क्वेश्चन नंबर 9, मेरे प्यारो, बताएं आंसर इसका. भाई जवाब सही दें. देखिए, हु लॉन्च द वर्चुअल फेस्टिवल परंपरा सीरीज 2020, गाइस, इट वाज नन अदर देन वीपी ऑफ इंडिया एम वेंकैया नायडू. वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई विच स्टेट गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड सुमंगल पोर्टल, टेल मी, सो दैट इंटर कास्ट मैरिजेस, you know, the people, they can avail some incentives, some benefits. Bole. Pyare mitro, answer is D, Odisha. Answer is D, Odisha. Question number 11th. Who has been appointed as the new Chief Information Commissioner of India? Tell me. Guys, answer is C, Yashwardhan Kumar Sinha. Very good. Next question, bataye mere pyare mitro, which bank has launched Bank Mine, a comprehensive banking program for its millennial customers? The answer is B, ICICI Bank. Fine. Next question, Indian Railways has tied up with which institution to improve its operational efficiency? Bole. Guys, answer is C, Indian School of Business, ISB. Question number 14, who has authored the book titled Pandemonium, The Great Indian Banking Tragedy? Guys, the answer is D, Tamal Bandopadhyay. Question number 15, sorry, just a second, guys. जी हां, क्वेश्चन नंबर 15, बताइए, फॉर विच फिल्म कर्ष काले एंड सलवेज ऑडियो कलेक्टिव वॉन द बेस्ट ओरिजिनल म्यूजिक अवार्ड 2020? AFA 14. गाइस आंसर इज ए, द गली बॉय. आपने सभी ने सुना, कौन सा गाना है भाई, बताएं.
आएगा आएगा अपना टाइम आएगा आएगा मेरे प्यारे मित्रों. फाइन, क्वेश्चन नंबर 16, टेल मी द आंसर. द 14th एशियन फिल्म फेस्टिवल AFA 14 वॉज हेल्ड इन कहां हुआ था? दस दो प्यारो. भाई हुआ था डी बुसान में. कहां हुआ था? ब्यूसान के अंदर मेरे प्यारे मित्रों, ये हुआ था. फाइन, तो ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए. तो भाई एक प्रश्न आ रहा है, सर ये बुसान कौन सी, कहां पर है, कौन सी सिटी, कौन सी कंट्री के अंदर है? भाई बुसान एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है साउथ कोरिया के अंदर. इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सिटी इन साउथ कोरिया. फाइन, चलिए आगे बात करते हैं. चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया शेयर्ड अरविंद बोबडे इनॉग्रेटेड इंडिया फर्स्ट एवर ई रिसोर्स सेंटर न्याय कौशल इन विच सिटी? भाई आंसर इज डी, नागपुर के अंदर दोस्तों, नागपुर. क्वेश्चन नंबर 18, टेल मी विच डे इज ऑब्जर्व्ड ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड ऑन 5th नवंबर. 5 नवंबर को क्या होता है दोस्तों, बताइए. आंसर इज बी, वर्ल्ड सॉरेस डे. गाइस आंसर इज सॉरी दिस डी, वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे. आंसर इज डी नॉट बी, सॉरी वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे. नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, पिनाका इज यू नो व्हाट इज दिस यू नो टूल, व्हाट इज दिस वेपन नोन एज पिनाका? ऑब्वियसली आंसर क्या है, ए, इट इज अ रॉकेट सिस्टम. फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस बताइए आंसर. यूनियन मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म एंड कल्चर प्रहलाद सिंह पटेल वर्चुअली इनॉग्रेटेड द टूरिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर इन विच स्टेट? यस गाइस, इट इज सी, केरला. भाई गॉड्स ओन कंट्री केरला. फाइन, नेक्स्ट. कैरेट is a joint naval exercise conducted between which two countries? Very important question mere pyare mitro. Answer is B, USA and Bangladesh. Carrot, please remember this thing. Next, tell me about DTH MOU, Prasar Bharati. Tell me guys, education TV channel kiske saath MOU sign hua? It is none other than भास्करचार्य नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एप्लीकेशन एंड जियो इन्फॉर्मेटिक्स. भाई बहुत लोग इसरो बोल रहे हैं, आंसर नहीं है इसरो, आंसर इज ए. फाइन, ओके. 23rd क्वेश्चन, हु इज द चेयरमैन ऑफ द कमिटी कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग टू रिव्यू guidelines on television rating agencies in India? The answer guys is D, Shashi S. Vempati. 24th question mere pyare mitro, bataye answer iska fatafat se.
which tiger reserve has been included in the World Network of Biosphere Reserve list of UNESCO? मेरे प्यारे मित्रों, recently it is none other than Panna, मध्य प्रदेश के अंदर है, बांदीपुर कर्नाटका में है. Fine, Nagarhol मेरे प्यारे मित्रों is in Karnataka as well. Next question बताइए. Which company has won the sponsor title of BCCI's 2020 edition of the Women T20 Challenge? ओके गाइस, आंसर इज सी, जियो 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 भाई, जियो 26th. बोले आंसर भाई, एक बुक है बोस कियाना, टेल मी हु इज माय डियर फ्रेंड्स, यू नो राधा कृष्णन प्रकाशन ने ये करी है. टेल मी द आंसर, इट इज डी गुलजार, द ग्रेट गुलजार. 27th, वर्ल्ड हेल्थ एक्सपो कौन सी सिटी में हुआ है चाइना के दोस्तों, बताइए. यस, वुहान. ओहो हो, कमाल है कमाल है, वुहान से आया COVID-19 और वहीं पे वर्ल्ड हेल्थ एक्सपो भी मेरे प्यारे मित्रों हो रहा है, क्या करें. 28th, इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल कौन सी स्टेट में इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज हुआ था, हुआ होगा फेब्रुअरी 2021 में. वही आंसर है सी, उत्तर प्रदेश. गाइस, उत्तर प्रदेश, द स्टेट ऑफ सारस क्रेन. सारस सभी को पता है क्या, तो सारस क्रेन, टॉलेस्ट फ्लाइंग बर्ड माय डियर फ्रेंड्स ऑफ द वर्ल्ड, टॉलेस्ट फ्लाइंग बर्ड. जोड़ सकते हैं भाई, ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकती, वो टॉलेस्ट है बाय द वे, फाइन, बट सारस क्रेन इट कैन फ्लाई एंड इज द टॉलेस्ट. क्वेश्चन नंबर 29, डॉक्टर तुलसीदास चग अवार्ड 2020 इज गिवन टू हूम. Guys, tell me the answer. बताएं मेरे प्यारे मित्रों, आंसर बहुत ही आसान है. Tell me the answer. Answer is C, Dr. Satish Mishra. Fine. Next question. सत्यजीत घोष passed away recently. भाई कौन से स्पोर्ट से वो associated थे, बताइए. He was associated with football, my dear friends, football. Yes, Bengali loves football. 31st, the book titled Leading with Empathy is a biography of whom? Bataein. It cannot be a biography of Theresa May, obviously. UK ki Prime Minister wo reh chuki hain. Angela Merkel ki bhi nahi ho sakti, guys. Aapko pata hai, he is the Premier of Germany. Then, guys, answer is Jacinda Ardern. Please remember this thing. 32nd, भाई कौन सी पिक्चर थी इंडिया की ओनली एंट्री इन द टोक्यो फिल्म फेस्टिवल, व्हाट वाज द नेम ऑफ दैट मूवी. आंसर करें फटाफट से. आंसर इज सी, गाइज प्लीज रिमेंबर दिस थिंग, कर्क हानी संचीवार. नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज, Who has won JCB Prize for Literature 2020 for his novel Mustache? Bataiye. He is none other than S. Harish. Remember, next question. Bhai book ka naam hai Your Best Day is Today. Kisne likhi hai recently ye book aayi thi dosto? Bataiye. Guys, answer is A, Anupam Kher ne likhi hai, recently launch hui hai, aapko pata hona chahiye. Very good. Hornbill Festival is celebrated in which state? Tell me, my dear friends. And COVID-19 ki wajah se online hua is saal.
गाइस वेरी इजी क्वेश्चन, वेरी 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 इजी क्वेश्चन, आंसर इज नन अदर देन दी नागालैंड. फाइन. 36th क्वेश्चन, रसाथी दी अदर साइड ऑफ अ ट्रांसजेंडर, किसने लिखी है नॉवल, बताइए मेरे प्यारे मित्रों फटाफट से. गाइस आंसर इज बी सस्इंद्रन कल्लिनिकेल. फाइन. क्वेश्चन नंबर 37th, हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड अ प्रॉमिस्ड लैंड, किसने लिखी है दोस्तों अ प्रॉमिस्ड लैंड बुक. बोले भाई लिखी है किसने, बराक ओबामा, आपके फेवरेट बराक ओबामा. नेक्स्ट क्वेश्चन, कीथम लेक इज लोकेटेड इन विच सिटी, अभी अभी इसको ऐड किया गया है रामसार साइट्स की लिस्ट में. गाइस आंसर इज डी, आगरा के पास है मेरे प्यारे मित्रों, याद रखनी है आपको बात, नियर आगरा. नेक्स्ट, विच इज द ओनली क्रेटर लेक ऑफ द कंट्री, सभी को पता है गाइस आंसर है क्या, लोनार लेक, जो पिंक भी हो गई थी कुछ दिन पहले एल्गल ब्लूम की वजह से महाराष्ट्र के अंदर दोस्तों, ये है. फाइन. कीथम लेक आगरा में है, चिलिका लेक आपकी उड़ीसा में, और वेम्बेडांड लेक आपकी केरला में. 40th क्वेश्चन, बताइए फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल डी फुटबॉल एसोसिएशन फीफा Cancelled women under 17 World Cup and postponed it to 2021. अब ये टूर्नामेंट कहां पर होना है दोस्तों, भारत के अलावा कहां हो सकता है, सी आप सभी फुटबॉल फैन हैं, यस और नो, टेल मी. 41st क्वेश्चन, भाई क्रेटर लेक होती है, देखिए सुशील जी, ऐसी लेक जो इंपैक्ट से बनती है, यानी कि एक उल्का पिंड, यू नो दिस मीटियोराइट, इट हैज हिट द अर्थ and hence a crater is created, hence in this crater the water is accumulated and hence guys a crater lake is created. The vaccine confidence project किसके द्वारा launch किया गया है guys, it is United Nations, none other than United Nations. Question number 42, Union Education Minister Ramesh Pokhriyal Nishank inaugurated the लीलावती अवार्ड्स, विच इज एन इनिशिएटिव ऑफ, बताइए, इट इज नन अदर देन AICTE. नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाज फर्स्ट सोलर पावर अनेबल्ड टेक्सटाइल मिल टू कम अप इन विच स्टेट ऑफ इंडिया, भाई महाराष्ट्र, आंसर इज महाराष्ट्र. 44th, रिनाउड पर्सनैलिटी अहमद पटेल पास्ड अवे रिसेंटली, ही वॉज अ वेटरन, he was a politician guys of Indian National Congress, known to be very close to the Gandhis. Fine. Question number 45th, by International Day for Elimination of Violence Against Women kab banaya jata hai, it is celebrated on 25th November, my dear friends. First cow hospital in Northeast India was inaugurated in which state, बोलिए दोस्तों आंसर. द आंसर गाइस इज ए असम. 47th, भाई अब खत्म करने वाले हैं यहां पे नवंबर, टेल मी, साहित्य अकेडमी अवार्ड विनर शेख खाजा हुसैन वाज अ नोटेड पोएट जर्नलिस्ट स्क्रिप्ट राइटर ऑफ विच लैंग्वेज, बी तेलुगु, अ हैदराबादी. नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेग बार्कले हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू चेयरमैन टू दी आईसीसी कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, आंसर इज बी न्यूजीलैंड, नॉट ऑस्ट्रेलिया, बहुत लोग सोचेंगे ऑस्ट्रेलिया, वेरी गुड वेरी गुड. 49th क्वेश्चन गाइज, डटे रहे बने रहे लाइफ में, हार नहीं माननी हमें.
विच स्टेट यूनियन टेरिटरी हैज लॉन्च्ड हिम सुरक्षा अभियान? टेल मी गाइज, इट इज द हिमाचल प्रदेश टू सेव वॉट ग्लेशियर्स. फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन. Who has won ATP tennis tournament? None other than Daniel Medvedev. Fine. Yaad rakhni hai baat. Okay. Next question. SITMEX 20. Ye exercise hai between India, Singapore and Thailand. Kahan hui thi is saal? Bataiyega usko. Fatafat se boliye. Jaan laga dijiye. Life mein haar nahi manni. Guys, the answer is D. Andaman Sea. भाई Andaman Sea कहाँ पे? Andaman Sea is in the Indian Ocean. ये आपके Andaman and Nicobar Island है. ये आपका Thailand है. ये Singapore है. और यहाँ पर है आपका Andaman Sea. इस तरफ है आपका Bay of Bengal. Fine. Next question. Simbex 20 is between India and which country? बताइए मेरे प्यारे मित्रों, फटाफट से answer. Guys, answer is C, Singapore. Answer is C, Singapore and India. Singapore, India, military bilateral exercise, Simbex 53rd. Bhai, like karein, like the session, my dear friends. For what purpose NASA has launched Copernicus Sentinel 6? Ek satellite hai. To study and monitor oceans, my dear friends, remember 54th. Which country will assume the chairmanship of SCO, Shanghai Cooperation Organization? Answer is Tajikistan, my dear friends. 55th question. Padhe thoda lamba question hai dosto, time le, thoda sa sahi uttar de. भाई आंसर इज सी, HDFC बैंक. रिमेंबर दिस थिंग. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑर्गेनाइजेशन हैज रिलीज्ड वर्ल्ड वाइल्ड कॉस्ट ऑफ लिविंग WCOL रिपोर्ट? वर्ल्ड आ गया ना. सो आंसर इज सी, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, EIU. फाइन. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. Which state government has launched a mobile app known as THEE? THEE. Tell me. For fire and rescue services. Answer is C, Tamil Nadu. Bhai, finished. By November ke current affairs we have finished. Now let's move to October MCQs. Question number 1. Tell me the answer, my dear friends. Who became the first woman fighter pilot of India to fly Rafale? None other than B, Shivangi Singh. It is not Avni Chaturvedi, guys. Bahut log C bol rahe hain Avni Chaturvedi. It is Shivangi Singh. First woman fighter pilot to fly Rafale. Avni Chaturvedi is the first, by the way. Next question, bataiye. Which state government launched web portal Dharani? रिकॉर्ड, लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट के लिए. आंसर इज सी, तेलंगाना. वेरी गुड. नेक्स्ट आंसर क्वेश्चन गाइज. भाई आंसर इज ए, एल आदि मूलम, इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के प्रेसिडेंट. फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन. बीसीसीआई सीनियर वुमेन सिलेक्शन कमेटी में किसको लिया गया है? टेल मी द आंसर, माय डियर फ्रेंड्स.
वेरी सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन. भाई इट इज नन अदर देन नीतू डेविड डी. वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच स्टेट गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड रेडियो पाठशाला. एट्थ क्लास के बच्चों तक के लिए प्रोग्राम है भाई. आंसर इज बी उड़ीसा. वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीकॉम अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन किसको अपॉइंट किया गया दोस्तों रिसेंटली. आंसर द क्वेश्चन गाइस इन द कमेंट बॉक्स प्लीज. भाई आंसर इज सी पीडी वगेला. वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड आकाश गुहा जी. वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन, लाइक करें क्लास को गाइज. हिमालयन चंद्रा टेलीस्कोप कौन सी माउंटेन रेंज के ऊपर है. आंसर इज बी माउंट सरस्वती. नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई अनपैकेज्ड लूज सिगरेट बीड़ी कौन सी स्टेट के अंदर फर्स्ट टाइम बैन हुई है. आंसर इज सी महाराष्ट्र मराठा. नाइन्थ क्वेश्चन, स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड बाय यूएनडीपी किसको मिला इंडिया में. भाई आंसर इज डी सोनू सूद फॉर वर्किंग फॉर माइग्रेंट्स इन कोविड 19 पेंडेमिक. क्वेश्चन नंबर 10, लता मंगेशकर अवार्ड किसको मिला है. आंसर इज सी उषा मंगेशकर जी को. फाइन. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे 30th को यू नो बनता है. बताइएगा गाइस व्हाट्स द आंसर. By the answer, guys, is A, finding the words for a world in a crisis. 12th question, a boutique of flowers, a bouquet of flowers by Dr. Krishna Saxena. B, 13th, Saida Anwara Taimur. आंसर इज सी असम. भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, विच बैंक हैज लॉन्च्ड फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड लिटरेसी इनिशिएटिव कॉल्ड ग्राम संपर्क अभियान. आंसर इज डी पंजाब नेशनल बैंक. 15, युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध कैंपेन. आंसर इज दिल्ली. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज वॉन 2020 नोबेल प्राइज इन फिजियोलॉजी और मेडिसिन. आंसर इज सी हार्वे जी ऑल्टर माइकल हंगटन एंड चार्ल्स एम राइस. क्वेश्चन नंबर 17, डिस्कवरिंग द हेरिटेज ऑफ असम. सी पद्मपानी बोरा. 18th क्वेश्चन, भाई बताएं कॉफी टेबल बुक टाइटल्ड बाबू द अनफॉरगेटेबल. इट्स मनीष सिसोदिया. फाइन मनीष सिसोदिया दिल्ली's होम मिनिस्टर. फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ग्रुप ऑफ पर्सन वॉन द फिजिक्स नोबेल प्राइज 2020. इट्स
आंसर इज सी, रॉजर पेनरोज, रेनहार्ड गेंजेल एंड एंड्रिया गेज. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज वॉन 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट इन इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप. बी यशवनी सिंह देसवाल, इंडियन. फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन एयरफोर्स डे, मेरे प्यारे मित्रों, टेल मी द आंसर. जोश लो नहीं होना चाहिए. कब होता है इंडियन एयरफोर्स डे? गाइज एवरीबडी नो इट्स द 8th ऑफ अक्टूबर. फाइन, 22nd क्वेश्चन, केमिस्ट्री नोबेल प्राइज 2020 इज गिवन टू हूम? इट इज इमैन्युअल चारपेंटियर एंड जेनिफर ए ड्यूडाना. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिकेटर नजीब तराकाई पास्ड अवे रिसेंटली, ही इज फ्रॉम विच कंट्री? ऑब्वियसली अफगानिस्तान, रिमेंबर दिस थिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंट्री हैज सक्सेसफुली टेस्टेड अ न्यू हाइपरसोनिक एंटी शिप क्रूज मिसाइल नोन एज सिरकॉन? आंसर इज रशिया. आंसर इज रशिया. वर्ल्ड पोस्ट डे कब होता है? डी 9th अक्टूबर को होता है वर्ल्ड पोस्ट डे. 8th अक्टूबर को क्या होता है? एयरफोर्स डे. तो एयरफोर्स डे के बाद वर्ल्ड पोस्ट डे. भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, 26th, नोटेड पोएट एंड 55th जनीपत अवॉर्डी अकितम अच्युतन नंबूथिरी, ही पास्ड अवे रिसेंटली? ऑब्वियसली आंसर इज सी, मलयालम, नॉट तमिल. वेरी गुड. 27th क्वेश्चन गाइज, प्लीज आंसर दिस थिंग करेक्टली, टेक योर टाइम इन दिस क्वेश्चन, 2 मिनट्स ब्रेक. Tell me the answer, guys. 1 minute left. Okay, चलिए. Guys, the answer is B. World Bank, my dear friends, STARS project, strengthening teaching, learning, and result of states. Next question. Renowned personality Shobha Naidu passed away recently. She was what? She was a classical dancer. Next. वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे कब होता है बताइए? गाइस आंसर इज सी, 15th अक्टूबर. तो अक्टूबर के डेज, 8th को एयरफोर्स डे, 9th को वर्ल्ड पोस्टल डे एंड 15th अक्टूबर को स्टूडेंट डे. फाइन, 30th इंटरनेशनल डे ऑफ रूरल वुमेन 2020 भी 15th अक्टूबर को होता है. उसकी थीम क्या थी इस साल? Answer was B, building rural women's resilience in the wake of COVID-19. I will repeat myself again, building rural women's resilience in the wake of COVID-19. Very good. Next question. Under whose chairmanship the central government has formulated a panel of secretaries to streamline telecom spectrum allocation process and examine the possibility of making the auction of spectrum an annual calendar event? Answer is A, Rajiv Guba. Remember, 32nd Verages Risbank Prize, Nobel Economics Prize. Tell me, answer is D, both A and B, Robert Wilson and Paul Milgram. Next, इंडिजीनियस कॉम्बैट जोन का नाम बताइए जो डीआरडीओ ने बनाया है.
नन अदर देन रुस्तम टू माय डियर फ्रेंड्स. रुस्तम पिक्चर देखिए सभी ने अक्षय कुमार की, याद कर लें अक्षय कुमार बन गए द्रोण. सिंपल. टोल फ्री गवर्नमेंट हेल्पलाइन मेंटल हेल्थ के लिए मान संवाद किस स्टेट ने लॉन्च किया है बताइए. बी राजस्थान. 35th पीएम किसान प्राइम प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना. आंसर इज सी गोवा. नेक्स्ट क्वेश्चन. एनुअल मीटिंग ऑफ वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भाई 2021 में कहां पे हुई थी भाई? ऑनलाइन हुई थी बाय द वे. ल्यूसरीन में होनी थी. कहां होनी थी? ल्यूसरीन में. ओके भाई बच्चे पूछ रहे हैं सर ये सिटी जो आप बता रहे हैं जिसका नाम है ल्यूसरीन ये कहां पर है एक बार हमें कृपया करके बता दें. सो गाइज आई विल टेल यू दिस सिटी इज इन स्विट्जरलैंड. वेयर? इन स्विट्जरलैंड. फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन. नेम इंडियाज फर्स्ट इंडिजीनियस एंटी रेडिएशन मिसाइल. इट इज नन अदर देन रुद्रम वन. रुद्रम इज एंटी रेडिएशन मिसाइल. गाइज इट फोकसेस अपॉन रडार. दुश्मनों की रडार को तेज से नाबूद कर देता है रुद्रम वन, याद रखें. 38th नोबल पीस प्राइज किसको मिला है बताएं मेरे प्यारे मित्रों. भाई आंसर इज डी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम. वेरी वेरी गुड मेरे प्यारे मित्रों. वेरी गुड अमनप्रीत कौर जी. अच्छा आ गए दोस्ती. 39th क्वेश्चन. विच मिसाइल हैज बीन टेस्ट फायर्ड बाय डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट डीआरडीओ. फेल्ड. इट वॉज नन अदर देन निर्भय. निर्भय. फाइन. 40th क्वेश्चन गाइज. नेशनल मैरिटाइम फाउंडेशन ज्वाइंट हैंड विद विच कंट्री टू फॉस्टर कॉपरेशन इन द इंडो पैसिफिक रीजन. भाई ऑब्वियसली ताइवान चाइना का दुश्मन. फाइन. 41st ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है जो वेल्थ हंगर लाइफ एंड कंसर्न वर्ल्ड वाइड ये ऑर्गेनाइजेशन उसको जर्मन ऑर्गेनाइजेशन है. My dear friends, this organization publishes this report, Global Hunger Index. Yes, 94th D. Next question, Asan Conservation Reserve. 38th, Ramsar Site बनी है दोस्तों. ये कहां पर है? Obviously, it is where? It is in Uttarakhand. उत्तराखंड में यमुना नदी के पास दोस्तों दिस आसान कंजर्वेशन रिजर्व इज देयर नियर यमुना. 43rd सिडनी बेस्ड लाउई इंस्टीट्यूट ऑफ एशिया पावर इंडेक्स विच इज द मोस्ट पावरफुल नेशन इन द एशिया पैसिफिक. इट इज नन अदर देन यूएसए. जी हां आपने सही समझा. चाइना नहीं है मेरे प्यारे मित्रों. चागोस आर्किपेलिगो पे पूरा कब्जा है यूएसए का. साउथ चाइना सी में अभी आपने न्यूज सुनी होगी आज एक जंगी बेड़े को खदेड़ दिया गया है. फाइन. आंसर इज डी द बैटल ऑफ द बिलोंगिंग. किसने रिलीज की है भाई? इट इज नन अदर देन योर इंग्लिश मैस्ट्रो शशि थरूर. फाइन. 45th वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे. भाई वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे इज सेलिब्रेटेड एवरी 5 years. The answer is the 20th October. याद रखें World Osteoporosis Day. हड्डियों की बीमारी होती है दोस्तों. ये बताइए कब बनता है? C 20th October को दो चीजें होती हैं. पहली चीज World Statistics Day हर 5 साल में and World Osteoporosis Day. Next question. Women single title in Denmark Open Badminton Championship. B Nozomi Okuhara. Fine. नए आई हैं एक
फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंट्री विल नॉट बी पार्टिसिपेंट इन मालाबार एक्सरसाइज? आंसर इज बी सिंगापुर. मालाबार में इंडिया, जापान, यूएसए भी होता है दोस्तों, साथ ही ऑस्ट्रेलिया को बुलाने की भी बात चल रही है, सिंगापुर की बात नहीं हुई. एंटी टैंक मिसाइल का नाम बताइए दोस्तों. रुद्रम तो रेडिएशन मिसाइल था, बताया था मैंने आपको, बताइए. आंसर इज सी संत मिसाइल. वेरी गुड, फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक किसके साथ जापान ने एग्रीमेंट साइन किया है? आंसर इज वियतनाम. इज वियतनाम. 51st क्वेश्चन गाइज, अकॉर्डिंग टू इंडियन टूरिस्ट स्टेटिस्टिक्स 2020, विच स्टेट अट्रैक्टेड हाइएस्ट नंबर ऑफ डोमेस्टिक टूरिस्ट इन द कंट्री? भाई ताजमहल बोले आंसर. आंसर इज डी उत्तर प्रदेश. मैंने आपको हिंट दे दिया था प्यारो. 52nd क्वेश्चन, नीति आयोग ने एक फ्रंटियर टेक्नोलॉजी क्लाउड इनोवेशन सेंटर सेटअप किया है, फाइन, किसके साथ मिलके? टेल मी. इट इज बी अमेज़न वेब सर्विसेज AWS. 53rd मेट एल डेक्स कॉमोडिटी एक्सचेंज है भाई, मेटल डेक्स. फ्यूचर ट्रेडिंग इन रियल टाइम बेसिस. आंसर इज ए मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज ऑफ इंडिया MCX. 54th विच कंपनी वॉन 14.5 मिलियन नासा कॉन्ट्रैक्ट टू सेटअप 4G नेटवर्क ऑन द मून? भाई चंदा मामा भूर के बताइए प्यारो. आंसर इज सी नोकिया. भाई नोकिया याद रखिएगा. 55th उमर गुल अनाउंस्ड हिज रिटायरमेंट फ्रॉम क्रिकेट. उमर गुल सभी को पता है दोस्तों, बोलने की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान बी आंसर है. 56th इंडिजीनियस सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन फॉर वेसल ट्रैफिक सर्विसेज VTS किसने लॉन्च किया था दोस्तों? ऑब्वियसली देखिए, या तो आपके शिपिंग मिनिस्टर ने किया होगा या तो आपके रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने किया होगा. यहां पर आंसर है मनसुख मंडविया सी. भाई सितंबर में आ गए दोस्तों, अक्टूबर खत्म, नवंबर खत्म, 2 महीने खत्म, 2 महीने बाकी हैं. चलिए चलिए दोस्तों, यहां पर आप लोगों को देता हूं एक मिनट का रेस्ट. फटाफट से पानी वानी पी के आइए, फटाफट से जाइए और पानी पीकर आइए मेरे प्यारे मित्रों. गो एंड हैव सम वॉटर फॉर अ मिनट. Guys, go and have some water.
आ गए सब लोग? चलिए दोस्तों शुरू करते हैं. वी विल स्टार्ट विद सितंबर 2020 करंट अफेयर्स एमसीक्यू. ओके, क्वेश्चन नंबर वन. विच स्टेट गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अछूनी योजना? आंसर इज बी, असम. भाई समझ नहीं आया आपको? दोस्तों भाषा से ही समझ में आया आना चाहिए. सेकंड क्वेश्चन, मोक्ष कलश योजना 2020 फ्री बस ट्रेवल टू टू मेंबर ऑफ द फैमिली टू डिसीज्ड, बताइए. आंसर इज डी, राजस्थान. थर्ड क्वेश्चन, वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे डी 25th सितंबर गाइज इज द वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे. कोस्ट गार्ड एकेडमी कहां पर बनी है दोस्तों इंडिया में? टेल मी द आंसर. भाई ए, मैंगलुरु. मेरे प्यारे मित्रों बैंगलोर हटा दो, इंदौर हटा दो, हैदराबाद हटा दो, सी कोस्ट ही नहीं है. देर इज नो सी कोस्ट, सिर्फ मैंगलोर में है. फिफ्थ, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ ब्रॉड गेज रूट्स कब तक हो जाएगी? सी 2023 तक. सिक्स्थ, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज लॉन्च्ड नेशनल कंजर्वेशन स्ट्रेटजी फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल्स? इट इज डी, वन हॉर्न्ड राइनोसरस गेंडा. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज वॉन नोबेल प्राइज 2020 फॉर मेडिकल एजुकेशन? आईजी नोबेल प्राइज, टेल मी. सी नरेंद्र मोदी, नन अदर देन नरेंद्र मोदी. एट, किचन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड किसने लिखी है ये बुक गाइज? इट इज नन अदर देन विकास खन्ना. नाइन्थ, कमर्शियल हाइड्रोजन एयरक्राफ्ट बाय 2035 कौन लॉन्च करने वाला है? इट इज नन अदर देन एयरबस, यूरोपियन कंपनी है दोस्तों. टेंथ, सी डोमिनिक थाइम. फाइन, चलिए आगे बात करते हैं. हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? टू सेलिब्रेट हिंदी एज ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ इंडिया. गाइज डेट है सी 14th सितंबर. नेक्स्ट क्वेश्चन, बात करते हैं दोस्तों आई ग्राम्स के बारे में. इंटीग्रेटेड ग्रीवेंस रेड्रेसल एंड मॉनिटरिंग सिस्टम आई ग्राम्स कहां पे लॉन्च किया गया दोस्तों? सी जम्मू एंड कश्मीर. 13th क्वेश्चन, Streets for People Challenge has been launched by which entity? A. Union Housing and Urban Affairs Ministry. भाई याद रखनी है बात. Which government has launched Garima? Sanitation workers के लिए Garima किसने लॉन्च किए दोस्तों?
बोलिए दोस्तों आंसर। गाइस आंसर इज व्हाट, टेल मी, डी उड़ीसा। यस वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज अ सेलिब्रिटी एडवोकेट फॉर चिल्ड्रंस राइट कैंपेन फॉर एवरी चाइल्ड बाय यूनिसेफ। बताइए दोस्तों कौन है इंडिया का। आंसर इज बी आयुष्मान खुराना, पानीदा रंग वेख के। फाइन, चलिए 16। Who has been appointed as the new executive director of Asian Development Bank? Indian है जी कोई, बताइए। Guys, answer is D. Samir Kumar Khare. Who has been appointed as executive director at World Bank in Washington DC? Indian है भाई, दोबारा से कोई नाम बताइए। भाई आंसर क्या है बताइए। आंसर है ए गाइस, आंसर इज राजेश खुल्लड़। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, हु हैज बीन इलेक्टेड एज द न्यू चीफ ऑफ जापान्स रूलिंग लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी एलडीपी एंड प्राइम मिनिस्टर डेजिग्नेट ऑफ द कंट्री शिंजो एब के बाद कौन बने थे। इट इज माय डियर फ्रेंड्स योशी हाइडे सुगा। ये है भाई, ये देख लें। 19th क्वेश्चन, थॉमस एंड उबर कप 2020 भाई नेक्स्ट ईयर के लिए पोस्टपोन हो गया था। बैडमिंटन का ये एक टूर्नामेंट है भाई, किस कंट्री के अंदर स्केड्यूल्ड है बता दीजिए। बोलिए गाइस, टेल मी द आंसर। जी हाँ, इट इज डी डेनमार्क माय डियर फ्रेंड्स, कहां पे, डेनमार्क। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉस्फाइन गैस मिली है दोस्तों कहां, किस प्लेनेट के ऊपर, दैट इज एसोसिएटेड विद लाइफ। रिसेंटली टीम ऑफ रिसर्चर फाउंड ट्रेसेस ऑफ फॉस्फाइन गैस, बताइए दोस्तों कहां पे।
गाइज इट इज बी वीनस के ऊपर. गाइज वीनस का जो एटमोस्फियर है इट इज मेड ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ह्यूज अमाउंट ऑफ. टेम्परेचर इट मे रीच अप टू 480 डिग्री सेल्सियस. फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन 21. टेल मी द आंसर. माय लाइफ इन डिजाइन. आंसर इज सी गौरी खान. मेरे प्यारे मित्रों शाहरुख खान की धर्म पत्नी. 21st क्वेश्चन. अब्राहम एकॉर्ड फर्स्ट अरब इजराइल पीस ट्रीटी डील इन 26 ईयर हैज बीन साइंड विद विच थ्री कंट्रीज. भाई आंसर है सी इजराइल यूएई एंड बहरीन. दोस्तों इजराइल एक ज्यू कंट्री है दैट इज देयर इन द मिडिल ईस्ट. उसके ऑल अराउंड इस्लामिक कंट्रीज हैं. फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन. साइक्लोन सैली हिट विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री. प्लीज टू टेल मी दिस थिंग. भाई आंसर इज ए यूएसए. गाइस देखिएगा यहां पर फर्स्ट थिंग फर्स्ट साइक्लोन्स आर ऑफ टू टाइप्स. नंबर वन इज ट्रॉपिकल एंड नंबर टू इज योर टेम्परेट साइक्लोन्स. फाइन. सो गाइस सैली वाज अ टेम्परेट. फाइन. नेक्स्ट क्वेश्चन. Guys, the answer is C, 16th September. Next, the Little Book of Green Nudges. Bhai, kiski ye publication hai? Kis international organization ki this is a publication? Guys, it is C, green means environment. So, obviously, it will be United Nations Environment Program, UNEP, that was formed in 1972. My dear friends, headquartered in Nairobi, Kenya. Fine. Next question, my dear friends. Which state government has launched I Rakhwali app for environment protection? I Rakhwali. आंसर इज सी पंजाब. आंसर इज सी. भाई देख लें भाई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों. नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग यूनिवर्सिटीज हैज डेवलप्ड द इंग्लिश प्रो मोबाइल ऐप. रमेश पोखरियाल जी ने लॉन्च करी है. इट इज नन अदर देन फॉरेन लैंग्वेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद. 28th क्वेश्चन. केशवानंद भारती who was a petitioner in the historic case of Keshwananda Bharati case versus state of Kerala. He passed away. He was chief of which math? Kis math ke wo chief the? B. Adnir math Kasargod in Kerala. 29th question. Which among the following is not
इन द टॉप 10 स्टेट्स अंडर स्टेट रिफॉर्म एक्शन प्लान 2019. Obviously, guys, answer is D, Odisha. Next, guys, ILD, International Literacy Day, 8 September ko manaya jata hai. What was the theme of 55th International Literacy Day in 2020? COVID-19 se related honi chahiye, yes. Guys, the answer is C, Literacy, Teaching and Learning in the COVID-19 Crisis and Beyond. Answer is C. 31st क्वेश्चन गाइस बात करते हैं. चलिए आइए बताइए, आंसर इज ए, किरण. किरण किरण नाम है, किरण. चलिए आगे बात करते हैं. डीआरडीओ ने हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल को लॉन्च किया है दैट यूजेस रामसार इंजन, सॉरी दिस रामजेट इंजन. आंसर इज व्हाट, डी, 6 टाइम इट कैन फ्लाई एट मैक 6. मैक यानी कि 1 मैक इज इक्वल टू स्पीड ऑफ साउंड. 33rd क्वेश्चन बताइए भाई, कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट. आंसर इज माय डियर फ्रेंड्स ए, जम्मू एंड कश्मीर. नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बताइए, विच सिटी टॉप्स द लिस्ट ऑफ डेस्टिनेशंस फॉर अ कैरियर इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. बेंगलुरु भाई, इंडियन सिलिकॉन वैली के अलावा कुछ और हो सकता है क्या? नहीं हो सकता. आंसर क्वेश्चन नंबर 35th, विच स्टेट गवर्नमेंट हैज साइंड 82 मिलियन लोन एग्रीमेंट विद द वर्ल्ड बैंक फॉर द इंप्लीमेंटेशन ऑफ स्टेट रोड ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट. सी, हिमाचल प्रदेश. 36th क्वेश्चन बताइए, वर्ल्ड लार्जेस्ट सोलर पावर जनरेशन एसेट ओनर किस इंडियन कंपनी को बोला गया है दोस्तों? डी, अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड. 37th, विच बिकेम द फर्स्ट इंडियन डायरी कंपनी टू एंटर रैबो बैंक्स एनुअल लिस्टिंग ऑफ ग्लोबल डायरी टॉप 20 कंपनीज. आंसर इज ए, गुजरात कोऑपरेटिव मिल्क मार्केटिंग फेडरेशन. वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन, नहीं भाई, यस अदानी जी जी, हां जी, सुनील सुशील जी. SCRI, Supply Chain Resilience Initiative in the Indo-Pacific region. भाई आंसर है बी, इंडिया ऑस्ट्रेलिया जापान. भाई 39th, which state government has launched Ama Shahar and Swachhta Shahar web app? Tell me the answer, guys. The answer is D, Odisha. Next question, my dear friends, 650 euros, you know, million euros investment in Kanpur is done by which bank? None other than European Investment Bank, EIB. Which paramilitary force of India has created, launched an in-house mobile application app,
पेंशनर्स कॉर्नर टू गेट इन टच विद दी पेंशनर्स एंड ब्रिंग देम टू द डिजिटल प्लेटफॉर्म। भाई आंसर इज CISF, सेंट्रल इंडस्ट्रियल यू नो सिक्योरिटी फोर्स। 42nd क्वेश्चन, मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना, टेल मी रोड कनेक्टिविटी टू देयर होम्स। गाइस आंसर इज सी, उत्तर प्रदेश। 43rd क्वेश्चन माय डियर फ्रेंड्स, यूनियन गवर्नमेंट इज प्लानिंग टू कम अप विद मेगा बैंबू इंडस्ट्रियल पार्क इन विच प्लेस। द आंसर इज सी, घाटी। 44th, वेटरन पॉलिटिशियन एंड फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया प्रणब मुखर्जी पास्ड अवे रिसेंटली, विच ऑफ द फॉलोइंग पोस्ट ही डिड नॉट सर्व। आंसर इज सी, ही वॉज नेवर अ होम मिनिस्टर माय डियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज, रिमोट कंट्रोल्ड मेडिकल ट्रॉली डेवलप्ड बाय इंडियन रेलवे, क्या नाम है? इट इज बी, मेडबॉट। क्या नाम है? मेडबॉट, मेडबॉट मेडिसिन बॉट। 46th, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? हु पब्लिशेस दिस? Tell me the answer. 46 guys, D, World Bank. Next question, Mustafa Adib has been appointed as the Prime Minister of which country? Mustafa Adib, it is Lebanon. Guys, Lebanon mein blast hua tha, we all know, in Beirut. Guys, after this blast in Beirut, you know, it happened due to ammonium nitrate and its improper storage. Fine. Next question. Which country is providing an official development assistance loan of an amount of approx 35,000 crore to fight COVID to India? Obviously, guys, it is none other than Japan, the best friend of India, you know, in my accordance right now. Which Indian international airport has won the National Energy Leader and Excellent Energy Efficient Unit Award? Guys, the answer is A, Rajiv Gandhi International Airport, Hyderabad. Fine. So, my dear friends, this is till September. This series will continue from tomorrow. My dear friends, in your life, you will have many opportunities. And I am damn sure that you will not be able to realize each and every opportunity. But this exam, my dear friends, is an opportunity for you that can change your life, that can transform your life. People say that your life changes, my dear friends, within an hour. Your life changes within an hour.
बट नो गाइज, यू नो यू वर्क फॉर अ ईयर, टू ईयर, थ्री ईयर, यू आर वर्किंग फॉर दैट एग्जाम एंड देन यू क्लियर इट. येस द रिजल्ट इट कम्स विद इन अ सेकेंड. येस और नो, बट यू नो द हार्ड वर्क दैट यू हैव पुट बिहाइंड दैट वन सेकेंड. सो गाइज, योर हार्ड वर्क विल ट्रांसफॉर्म योर लाइफ. Yes or no? Your hard work will transform your life, my dear friends. Guys, my dear friends, never underestimate, never underestimate the value of time. Time is precious. Time is more precious than gold. You have time. You could be the richest person in the world. You have 24 hours. Elon Musk has 24 hours. You both have 24 hours. The difference is how he and how you utilizes those hours. So guys, don't waste time. Realize this coming opportunity and please stop now. Please, my dear friends, stop now missing these golden opportunities. You cannot afford to miss these opportunities. That's sacrilegious, my dear friends. That cannot happen. Yes or no? Tell me, my dear friends. My dear friends, you will be given the choice in the next hour or the next day or the next week. You have the choice how to utilize that day, how to utilize, my dear friends, how to utilize that week. It's your choice, your decision. Do not blame anybody else. If you blame anyone, you are weakening yourself. If you accept the blame, if you correct your mistake, my dear friends, you will improve. You will improve. Yes, your ego will come in between. Your ego, guys, it will come in between. Yes, that's for sure, my dear friends. Fine. Your ego will come in between, but your ego will lead, my dear friends, to your demise. You have to, my dear friends, remove your ego. Guys, if you remove your ego, there will be no filter between you and the universe, and you will achieve the success you require. You will achieve the success, my dear friends, that you need. Bhai, who wants the success? Please give me a thumbs up in the comment box. Fine. Okay, very good. So guys, that is it from my side today. I will be ending the session now. Bye. Take care. Good night. I will be meeting you very, very soon tomorrow. Fine. Guys, other than that, you have what? Tell me. We are launching for you, my dear friends, the February Mela. The Feb Mela. Guys, please do come and, my dear friends, join this February Mela, where you will get this Grade Up Super Subscription. Where you will get this Grade Up Super Subscription. Fine. So guys, this is the Mela. You will win exciting prizes, scooties, smart bands,
मोबाइल फोन्स एक्सेट्रा. फाइन, सो गाइस दिस इज इट फ्रॉम माय साइड टुडे. बाय एंड टेक केयर. थैंक यू.